हाय गाइस, आप लोगों का वेलकम क्रिएटिंग मास्टर चैनल पे। तो आज का मेरा वीडियो है। आज मैं दिखाऊंगा कैसे आप आईफोन 4S को ओपन कर सकते हैं। तो आप कैसे ओपन करेंगे, तो इसका मैंने स्क्रू पहले से ही खोल के रखा है। तो ये देखो, मैं दिखा रहा हूँ फोकस करके। ये देखो, यहाँ पे एक स्क्रू था एंड यहाँ पे एक स्क्रू था। मैंने इनको पहले से निकाल दिया है। तो ये कैसा है, इसका ये जो पीछे का बैक कवर है ये फोल्डिंग टाइप का है, ठीक है। ओके गाइस, तो मैं दिखाता हूँ आप इसे कैसे ओपन कर सकते हैं। मैंने इसका स्क्रू पहले से ही खोल के रखा है। जब आप इसका यहाँ से ये दो स्क्रू निकाल देंगे तब ये फोल्डिंग हो जाएगा, एकदम फोल्डिंग जैसा। बस आपको क्या करना है, इसको ऐसे करके प्रेस करना है। अभी दिखा रहा हूँ, मेरे एक हाथ में मोबाइल है इसलिए मैं गाइस ठीक से नहीं दिखा पा रहा हूँ। अभी दिखा रहा हूँ मैं। इसको आपको क्या करना है, सिर्फ ऊपर की तरफ ऐसे स्लाइड करना है, टॉप, हाँ टॉप साइड पे। ये देखिए, ये निकल के आ रहा है। तो बस हो गया ये ओपनिंग। ये देखिए, ओ ओ माय गॉड, देख सकते हैं आप कैसे होता है आईफोन 4 इसका फीचर्स। ये एप्पल लोगो है। ये देखिए, यहाँ से दो स्क्रू है जो इसको पकड़ के रखता है, यहाँ से और यहाँ से। ये देखिए इसके अंदर का सब, ये कैमरा है, ये बैटरी है इसका, और ये सब आईफोन का सब डिवाइस है, देख सकते हैं। फ़ोन को चलो बूट करके देखते हैं अब। चार्ज नहीं था गाइस, इसलिए ये बूट नहीं हो रहा है। हो गया, देख सकते हैं आप, ये बूट हो चुका है अब। तो आप देख ले आप कैसे ओपन कर सकते हैं। यहाँ ये सब आईफोन का एक ही स्क्रू होता है, एक ही टाइप का सब स्क्रूज है, ये आप देख सकते हैं एकदम। चलो आईफोन अब बूट हो रहा है, देख सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए, और आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स पे जाके बताइए। जो सबसे ज़्यादा लाइक शेयर करेगा हमारा वीडियो को, उसको मिल जाएगा ये आईफोन 4S। ठीक है गाइस, आज के लिए इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाय गाइस, आप लोगों का वेलकम क्रिएटिंग मास्टर चैनल पे। तो आज का मेरा वीडियो है। आज मैं दिखाऊंगा कैसे आप आईफोन 4S को ओपन कर सकते हैं। तो आप कैसे ओपन करेंगे, तो इसका मैंने स्क्रू पहले से ही खोल के रखा है। तो ये देखो, मैं दिखा रहा हूँ फोकस करके। ये देखो, यहाँ पे एक स्क्रू था एंड यहाँ पे एक स्क्रू था। मैंने इनको पहले से निकाल दिया है। तो ये कैसा है, इसका ये जो पीछे का बैक कवर है ये फोल्डिंग टाइप का है, ठीक है। ओके गाइस, तो मैं दिखाता हूँ आप इसे कैसे ओपन कर सकते हैं। मैंने इसका स्क्रू पहले से ही खोल के रखा है। जब आप इसका यहाँ से ये दो स्क्रू निकाल देंगे तब ये फोल्डिंग हो जाएगा, एकदम फोल्डिंग जैसा। बस आपको क्या करना है, इसको ऐसे करके प्रेस करना है। अभी दिखा रहा हूँ, मेरे एक हाथ में मोबाइल है इसलिए मैं गाइस ठीक से नहीं दिखा पा रहा हूँ। अभी दिखा रहा हूँ मैं। इसको आपको क्या करना है, सिर्फ ऊपर की तरफ ऐसे स्लाइड करना है, टॉप, हाँ टॉप साइड पे। ये देखिए, ये निकल के आ रहा है। तो बस हो गया ये ओपनिंग। ये देखिए, ओ ओ माय गॉड, देख सकते हैं आप कैसे होता है आईफोन 4 इसका फीचर्स। ये एप्पल लोगो है। ये देखिए, यहाँ से दो स्क्रू है जो इसको पकड़ के रखता है, यहाँ से और यहाँ से। ये देखिए इसके अंदर का सब, ये कैमरा है, ये बैटरी है इसका, और ये सब आईफोन का सब डिवाइस है, देख सकते हैं। फ़ोन को चलो बूट करके देखते हैं अब। चार्ज नहीं था गाइस, इसलिए ये बूट नहीं हो रहा है। हो गया, देख सकते हैं आप, ये बूट हो चुका है अब। तो आप देख ले आप कैसे ओपन कर सकते हैं। यहाँ ये सब आईफोन का एक ही स्क्रू होता है, एक ही टाइप का सब स्क्रूज है, ये आप देख सकते हैं एकदम। चलो आईफोन अब बूट हो रहा है, देख सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए, और आपको कैसा लगा वीडियो
कमेंट बॉक्स पे जाके बताइए। जो सबसे ज़्यादा लाइक शेयर करेगा हमारा वीडियो को उसको मिल जाएगा ये iPhone 4S। ठीक है गाइस, आज के लिए इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।